अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पहले ही बता देते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। इस वीडियो में हमारे पास मुर्गियां, दाना और मशीनरी वगैरह मौजूद हैं। सबसे पहले हम मुर्गियों को दाना डालेंगे और जो दाना बच जाएगा उसे हम ट्राली में भर लेंगे। उसके बाद वो दाना बोरी में भरना होता है। वैसे तो हाथ से बोरी भरने में काफी वक्त लग जाता है, लेकिन हम उसे मशीन की मदद से आसानी से ट्राली से सीधा बोरी के अंदर डाल देते हैं। इसके अलावा इस वीडियो में हम एक पल ब्रिज भी बनाने जा रहे हैं। हम उसके 2 पॉल लगाएंगे, एक आज की वीडियो में और दूसरा अगली वीडियो में। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Oh, no. Aha! Aha! La. Oh my gosh! Go! Oh, come on! Help! Hey, help me! Okay, let's go! Oh, no! Aha! Oh!